जा बोल हे गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज है डे 72 ऐसा बोल ले। चलो बोलिए हे गाइस आज है डे 72 और पावागढ़ में ये बाइक लॉगिंग कर रहा है। गुड लक। और हम लोग है पावागढ़ में गाइस, हम लोग जा रहे हैं कहीं तो सारे दिखा। ये लोग अभी मिलने से जा रहे वापस। बाय बाय, मिलते हैं। बाय ये देखो वापस स्वागत है हमारी नई वीडियो में। जिससे पावागढ़ आए थे जो अपनी बाइक है। चलो हमको उससे इससे पहले सब्सक्राइबर मिल गए थे। हेलो रखते नीचे नीचे रखते नीचे चल ले। हेलो नहीं करो बंद कर दे वीडियो। बराबर है बराबर है बराबर है। नव्या एंजॉय कर रही है। हाँ सही है। थैंक यू भाई थैंक यू भाई। भाई पेट्रोल पंप किधर है? पेट्रोल पंप चाहिए। हाईवे पर होगा। क्या हुआ? चक्कर क्यों आ रहे? चलो जल्दी निकलते साथ में। आपके पीछे फॉलो कर रहा है। नहीं आप करो, मेरे को आजू बाजू का वीडियो भी उतारना होता है। आप जाओ थोड़ा पीछे फॉलो करता आपको। आगे जाओ आगे जाओ। भाई अपना वो हाईवे आएगा ना ज़्यादा मजा आएगी। और मैं अब सब खरीदने वाला हूँ कर सकती हूँ। आप बोलो मैं कपड़े कैसे दूँ, मतलब नॉर्मल आप मेरे इंस्टाग्राम में देख सकते हो। इंस्टाग्राम के लिंक भी भेज दूँगा। मैं आज का पोस्ट डालूंगा जो क्या होते अच्छा लगता हूँ तो कमेंट कर थैंक यू being a part of my family and you are my best friend. My channel family because family family is mother, father, sister. Is your family family, you are my second family. Love you, Bhavati. मतलब नेट से आज वाला जैसे भाई जाना हो तो ये आलू वाला रास्ता है। बस भाई अभी फोटो में आए
हम्म। मीडियम स्पीड में चला रहे हैं और देखो एक आटा कैन, सॉरी भाई गाली का क्या हुआ सी पानी निकल जाता है। और जितना भी रोड में का ट्राई करता हूँ बट वो आपको शॉर्ट में मिल जाएगी, टेंशन मत लो, मिल जाएगी। अभी गाड़ी आया, मेरे पता है एक साइड जाना तो एक साइड रखो, वो साइड जाना रखना तो वो साइड रखो। ये आप लास्ट मिनट में चेंज करो तो उससे भी गलती होगी नहीं सामने वाले, क्योंकि आप रखोगे उससे ऑपोजिट साइड वो रहने वाला है। मेरे को पता था कि भाई मेरे को इस साइड जाना है तो इस साइड रखो हमें, ठीक है। आपको इधर से जाना तो इधर रखो, तो बंदा ऐसा कर देगा। पर आई विल सजेस्ट यू टू बी हियर साइड, बिकॉज इधर आप रखोगे नहीं तो कुछ होगा नहीं, फिर बाहर ऊपर डिवाइडर हो जाए साइड पर, वही भूली तो डिवाइडर पे, और डिवाइडर से थोड़ा दूर चलाओ, दूर उधर जब मिट्टी होती है तो आप पूरा ऐसा मान लो फॉर एग्जाम्पल तो गाड़ी वाला था थोड़ा ऐसा ले ले तो आप थोड़ा ऐसा ले सकते हो, डिवाइडर पर चढ़ा नहीं सकते इसलिए। भाई फाइनली पहुंच गए बड़ौदा। अब ये देखा एक्सीडेंट क्या हुआ, मैं वही बात कर रहे थे भाई शांति से चलाओ, 5 मिनट लेट पहुंचो रे। पहले इससे करते जाए, जैसे मेरी एक्टिवा लेनी है, बाइक भी अपनी है, बाइक भी मेरी है, एक्टिवा भी मेरी। भाई सुबह बोला था तो भाई ऐसे उठा लिया इसको, हाफ डे लिखा दिया, सर सुबह बात कर रहा है, बोला बोलता है बीमार हो गया वो सब सब सर तो झूठ बोल के हमारे साथ पावर, उसकी जॉब 2 बजे से चालू होती है, 2 से 11, अब जाए 6 बजे जा रहा है, मतलब हाफ डे। सबसे बेस्ट एवरेज में बाइक है मेरे को, मैं ऐसा नहीं बोल रहा भाई मेरी बाइक है और आप मेरी बाइक लो, सबसे अच्छा ये बाइक है क्योंकि एवरेज भी अच्छा देती है, क्वालिटी बेस्ट है और मज़ा आती है चलाने। ओनली 150 की पड़ी मेरे को, रोड प्राइस 125 है। अभी तो कम हो गया है क्योंकि नए मॉडल आ रहा है भाई, इसलिए नया मॉडल में क्या चाहिए, तो मेरा जो पता है बहुत बना है, तो मैं शॉर्ट में मतलब करके आपको फुल वीडियो मिलेगा, बट रास्ते में वीडियो था बनाया मैंने, रास्ते में तो थोड़ा स्पीड में हो जाएगा।